अरे बेटा देखते ही वही लड़की है ना जिसे। अरे हाँ, ये आदमी इस लड़की को देख लेता है और कहता है कि बेटा ये तो वही लड़की है जिससे तेरी शादी लगी है, गरीबों की लाइन में कंबल क्यों ले रही है। फिर ये लड़का अपनी मंगेतर को फोन लगाकर पूछता है कि तुम कहाँ हो, तो वह लड़की झूठ बोलकर कहती है कि मैं तो मंदिर आई थी गरीबों को 2000 कंबल दान करने के लिए, और ये कहकर फोन काट देती है। फिर उसका पिता कहता है कि अच्छा हुआ शादी से पहले हमें इसकी असलियत पता चल, लेकिन इस लड़की ने इस लड़के को 5 लाख रुपए दिए होते हैं, इसलिए वो उसे अपना पैसा लेने के लिए जाता है और झूठ बोलकर कहता कि यार मैंने जो तुम्हें पैसे दिए थे दरअसल वह पैसे मुझे शेयर मार्केट में लगाना है, ये है मेरी बॉस जिससे मुझे जो भी प्रॉफिट होगा इसका आधा तुम रख लेना। फिर वो लड़की लालच में आ जाती है और उस लड़के को पैसा दे देती है, लेकिन आगे यह लड़का ऐसा कांड करता है जिसे जानने से पहले जो भी लोग मम्मी पापा से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर वह लड़का इस लड़की कंबल वाली सारी सच्चाई बताकर उससे रिश्ता तोड़ देता है।